अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसा आबशार का पानी दिखाएंगे कि उसका जो है टेस्ट के लिए साइंसदान यूनाइटेड स्टेट लेके गए थे। तो उस पानी को जो है काफ़ी लोग जो है एज आ शिफा के लिए लेके जाते हैं, क्योंकि वो एक बुज़ुर्ग ने निकाला था। ये हम एक गांव में आए हैं, तो ये हंगू का इलाके से तकरीबन 1 घंटा दूर एक इलाका है जिसको लुधी खेल कहते हैं। तो मैं अपने भाई के साथ जा रहा हूँ बाइक पे। तो ये इलाका आप देख लें, काफ़ी ब्यूटीफुल इलाका है। फरदान भाई अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम क्या सलाम हाल है? जी। ठीक ठाक हो? बिल्कुल खैरियत है, आप फरदान सुनाइए। भाई चलते हैं उधर। जी आए बैठे ना, मैं आपको ले जाता हूँ। तो वो आबशार बड़ा साफ़ पानी है, लोग वो कहते हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का शिफायाब पानी है। बहुत चश्मे से निकल रहा है, तो इस वजह से शफाया पानी। तो उसमें ये होता है कि गंदगी लोग कर रहे हैं यार। तो ये तो जाहिल लोग हैं, अच्छा इनका कोई भरोसा तो थोड़ी है। चले ठीक है, चलते हैं, बैठे स्टार्ट कर दें मोटरसाइकिल। अब भाई एक बात बोल रहा हूँ आपको। जी जी। अल्लाह ने हमें कुदरती करिश्मों से क्या नाम है, कुदरती नवाजा और है। नवाजा है हमको। तो जी अब अगर हम खुद ही उनको गंदा करेंगे या ख़राब करेंगे, जी। तो इसमें तो हमारा खुद का अपना ना कसूर है। नुकसान भी हमारा नुकसान बहुत। हमारा अपना है, क्योंकि हम उनको खुद ये गंदा इलाके कर रहे कितने खूबसूरत इलाके हैं और यहाँ पे कोई विजिट भी नहीं करता, हैं। आते इस वजह से कि हैं ये लोग गंदे हैं। लोग गंदे हैं, बस जहाँ पे लोग गंदे हैं उधर तो कोई नहीं आता ना फिर। ठीक। ठीक है, मैं आपको ले लगता जाता हूँ। है बाइक नहीं, वो ये थोड़ी सी चढ़ाई है। अच्छा, ये आप इसमें यहाँ से निकल लेना। ठीक, मैं यहाँ पे बस यही माहौल होता है, गधे वगैरह। यहाँ पर ऐसे ही घर होते हैं पहाड़ी। फरदान भाई कट मार लें, लगता है बाइक में थोड़ा इशू आ गया है। ठीक हो गए भाई? जी आए बैठ, मैं आपको चश्मे की तरफ ले जाता यहाँ पे फरदान भाई हर जगह जो है चश्मे ही चश्मे हैं। हूँ। हाँ भाई, बस इधर चश्मे बहुत ज़्यादा हैं, इस इलाकों में चश्मे ये बहुत हैं। इलाका बड़ा ज़बरदस्त है, लेकिन यहाँ के लोग बहुत पागल हैं। हाँ, लोग तो बस जाहिल हैं, इस वजह से खराब हो गए हैं। यहाँ का रास्ता देख लें अब। फुल जो है नुकीले पत्थर है फुल। ये देख लें, सारे जो है फुल ही पत्थर है सारे। तो यहाँ पे तो यार बहुत मसला होता है गाड़ी में अगर आप आते हो तो। गाड़ी के साथ जना है यार। ये देख लें, यहाँ पे माल मवेशी बहुत ज़्यादा होते हैं। ये देख लें बकरे, ये देख लें बुजुर्ग। ये एक कब्रिस्तान है यहाँ जी हाँ, पे। यहाँ पे मैंने एक चीज़ नोट की है, कब्रें बहुत जो है कम होती है कब्रिस्तान में। ये चश्मा आ गया हमारा भाई। यहाँ पे तो लोग यार नहाते हैं। ये देखिए जहाँ से आता है फुल्ली जो है पानी, तो ये बहुत साफ़ पानी है। ये फुली आप देख लें, यहाँ पे लोग गाड़ी वगैरह जो है साफ़ करते हैं इसी पानी के साथ।
ये काफ़ी जो है दूर से पानी आता है। पानी की आवाज़ आपको आ रही होगी। यहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा है तो मैं पाँव ठंडे कर रहा हूँ। यहाँ पे लोग रहते हैं। यहाँ पे पत्थर बहुत बड़े होते हैं, बहुत बड़े बड़े पत्थर होते हैं। तो यहाँ अगर मैं वो आपको ऊपर से दिखा लूँ, ये ऊपर से पानी आता है, यहाँ पर जमा होता है, यहाँ से आता है। ये अब देख लें बहुत साफ़ पानी है, मिनरल वाटर से भी। लेकिन इन लोगों को कोई इनकी परवाह ही नहीं है, मतलब कोई जो है यहाँ पे जो है ये भाई गाड़ी की वॉशिंग कर रहे हैं। वहाँ पे जो वेस्टेज होती है वहाँ पे लोग बाइक साफ़ करते हैं। ये भाई इसका वेट कर रहे हैं। हम तो वैसे भी बाइक पे आए हैं, तो अगर कोई साइंसदान होता तो वो इस पानी को इस तरह ज़ाया नहीं करता। ये प्रूफ के साथ जो है ये पानी बहुत साफ़ है। फरदान भाई व्यूअर्स को तो पानी दिखा लिए। फरदान भाई जी व्यूअर्स को तो पानी दिखा लिए है। अच्छा। तो क्या करते हैं, हम भी धोते हैं। आप बस मोटरसाइकिल थोड़ा सा आप बस वीडियो बनाए, अच्छा, मैं मोटरसाइकिल थोड़ा सा ये गाड़ी ये भी बिल्कुल मतलब लोग स्टेप बाय स्टेप। यार मोटरसाइकिल तो फरदान भाई वो जगह नहीं है कि हाँ उधर भी कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं, जिधर मर्जी हो, कोई पाबंदी थोड़ी। अच्छा, हाँ तो इशू तो नहीं बनता। नहीं, तो ये आपने कब बहुत छोटा लिए? वो कब बड़ा है नहीं, इस वजह से छोटा नहीं का लेके आए, काम चलाना। काम चलाने। हाँ तो ये भाई दो लें तो फिर इससे ले लें आप। हाँ देखते हैं ना, तब तक थोड़ा सा इसको गीला तो कर लेंगे इसको। अच्छा अच्छा फरदान भाई जल्दी जल्दी कर लें, क्योंकि और भी हमें जगह जाना है, विज़िट करना है हमने। तो ये भाई को कह रहे हैं फरदान भाई कि आप धो लें, उसके बाद जो है कर लेंगे। फरदान भाई अभी काम हो गया है ना? अभी काम हो गया। ये छोटी बच्ची देख ले, मैं भी थोड़ा जो है हाथ बैठा लेता हूँ, दे दे मुझे। तो बहुत जो है